फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल में। तो अगर साथ में इस वीडियो में बात करने वाला अपने MI के Y1 में रिंगटोन कैसे चेंज करते हैं। तो अगर इसे जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगर शुरू करता हूँ वीडियो को बिना टाइम गवाए। तो अगर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। उसके बाद ये देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको फ़ोन रिंगटोन यहाँ ऑप्शन आपको मिल जाएगा और यहाँ से आपको जौन सी भी रिंगटोन चेंज करनी है ये देखिए। तो इस तरीके से आप यहाँ से रिंगटोन चेंज कर देंगे। ये है सिर्फ एक क्लिक करने पर, ये देखिए आप क्लिक कर दिया और यहाँ से आपको सिलेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ ओके कर देना है। ये हो जाएगी हमारी रिंगटोन चेंज। तो गाइड्स ये था इसका प्रोसेसर। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर मिलता है अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय एंड टेक यू।